हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज़ प्रोफेसर विवेक तिवारी फ्रॉम गवर्नमेंट ई राघवेंद्र राव पीजी साइंस कॉलेज बिलासपुर। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ऑफ सॉफ्ट कंप्यूटिंग, दैट इज इवोल्यूशनरी कंप्यूटिंग। दिस टॉपिक इज इन सिलेबस ऑफ MSCIT फोर्थ सेमेस्टर स्टूडेंट्स, दैट इज यूनिट फोर्थ इवोल्यूशनरी कंप्यूटिंग। सो लेट्स स्टार्ट डिस्कसिंग द इवोल्यूशनरी कंप्यूटिंग। वॉट आर द इट्स बेसिक्स? इट इज अ फंडामेंटल थिंग दैट वी हैव टू लर्न बिफोर वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट जेनेटिक एल्गोरिथम्स। So let's start. What is evolutionary computing? Basically, evolutionary computing is an area of computer science which is inspired from the process of natural evolution. So basically, many more scientists are inspired from the nature. So how natures can work? So this is also an inspiration. This computing is also the inspiration from nature, inspired from the nature. So what happened in nature? There is environment with limited number of resources. We know that environment can host only limited number of individual. So first is that there is environment that I have created. There is environment, and environment having a lots of individual. This environment having lots of individual. These are the individuals, and they compete with the environment. They compete with each other for adaptability with environment, and environment will provide some fitness value based on their ability to survive. And this, from because of this fitness value, they will survive, they will not survive. So among this object, only few of them will survive. Let's say in this example, you can see at the right side that there are only few individual that can survive on environment. So we can say that this individual, whichever that are in our right side, they are having the higher fitness value provided by the environment. That means they can survive much better than other individuals. So this process is known as survival of fittest rule. बहुत ही simple concept है. हमारे environment बहुत सारे individuals से मिलके बना हुआ है. Environment के पास सारे individual को host करने की capability नहीं है. Environment limited resources के साथ है. तो वो सारे इंडिविजुअल जो लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं, वही सिर्फ रह पाएंगे इन्वायरमेंट में. बाकी सारे जो एलिमेंट्स हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं. सो ये होता है बेसिक प्रोसेस ऑफ नेचुरल इवोल्यूशन. नेचुरल इवोल्यूशन में सिलेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट है. बहुत सारे इंडिविजुअल में से हमको कुछ इंडिविजुअल को सेलेक्ट करना है जो कि बेटर परफॉर्म कर रहे हैं. सो इस थ्योरी के साथ साथ एक और थ्योरी हमने पढ़ा है, जनरेट इंटरेस्ट ट्रायल एंड एरर मेथडोलॉजी. मीन्स जनरेट अ नंबर ऑफ सॉल्यूशंस एंड ओनली दोज सॉल्यूशंस विच आर सेटिस्फाइंग देयर गोल, यू हैव टू एक्सेप्ट ओनली दोज सॉल्यूशंस. सो वी आर ट्राइंग टू मिक्स दिस टू एनालॉजी, दैट मीन्स द प्रोसेस ऑफ नेचुरल एवोल्यूशन एंड द प्रोसेस ऑफ जनरेट एंड टेस्टिंग और ट्रायल एंड एरर. वी कैन क्रिएट अवर इवोल्यूशनरी कंप्यूटिंग आइडिया. So evolutionary computing is a proper mix of natural evolution and generate and test its strategy. Let's take a look how it is common, how both things are similar. In natural evolution process, evolution is known as problem solving in evolutionary computing. Environment in natural evolution is same as problem in evolutionary computing. Individual in natural evolution is same as candidate solution in evolutionary computing. And fitness in natural evolution is similar like quality of evolutionary computing. And later on this video, we will see the general methodology, problem solving methodology in evolutionary computing. For the time being, just take a simple thing in my mind. This evolutionary computing is a combination of proper combination of generate and test strategy and natural evolution. अब हम बात करते हैं कि biological inspiration क्या है evolutionary computing का. हमने पहले भी कहा था कि evolutionary computing inspired है biology से. So now we are going to discuss two important concept of biology, that is the principle of natural selection and genetics. Basically, the Darwin's theory of evolution is a base of this evolutionary computing. According to the Darwin theory of evolution, it tells about the survival of the fittest rule. That means only those individual will survive that will fit with your environment. So we can say that environment can host
only limited number of individuals, and individual will compete to survive in the environment based on their phenotypic traits. Phenotypic traits are the behavior or characteristics of the individual, because of which they can survive, and they can extend their capability to survive in the environment. So Darwin theory of evolution के हिसाब से अगर हम कहें तो बहुत सारे इंडिविजुअल हमारे इन्वायरमेंट में रहते हैं, उसमें से सारे इंडिविजुअल सर्वाइव नहीं कर सकते अदर, क्योंकि उसमें सिर्फ उन्हीं इंडिविजुअल को हमको सेलेक्ट करना होता है जो कि नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग क्रिएट कर सके और बाकी सारे इंडिविजुअल से बेहतर हो. तो सिर्फ वही इंडिविजुअल सर्वाइव करेगा जिसके फोनोटाइपिक ट्रेट्स, मतलब कि कुछ उसके जो फिजिकल करेक्टरिक्स रहते हैं जो कि उसको इन्वायरमेंट में रहने में मदद करते हैं, वो सबसे बेहतर हो. इसी वजह से वो आगे फ्यूचर में अपने ऑफस्प्रिंग क्रिएट करेंगे जो कि बेहतर क्वालिटी के होंगे. बेहतर क्वालिटी इन द सेंस इस पे और भी बेहतर ट्रेट्स होंगे जो कि उनके प्रीडिसेसर्स जो इंडिविजुअल थे उस पे नहीं थे. तो थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के हिसाब से एनवायरनमेंट में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ भी नहीं करना है, पर जो भी इंडिविजुअल हैं उसमें से कुछ इंडिविजुअल को सेलेक्ट करते हुए आगे प्रोसेस को करना रहता है. तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट रूल ये कहता है कि बहुत सारे इंडिविजुअल में से कुछ ही इंडिविजुअल्स सर्वाइव करेंगे बेस्ड ऑन देयर फिनोटाइपिक ट्रेट्स. जो भी इंडिविजुअल अपने गोल को इफेक्टिवली अचीव कर सकता है वो सर्वाइव करता है और ऑफस्प्रिंग क्रिएट करता है. सो इसलिए इस प्रोसेस में सेलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है. जैसा कि नेचर सेलेक्ट करता है बहुत सारे इंडिविजुअल में से कुछ ही इंडिविजुअल को, जो सिर्फ वही इंडिविजुअल इस नेचर में रह पाते हैं जो कि इन्वायरमेंट को अडॉप्ट कर सकते हैं, जो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल सकते हैं, जो नहीं ढाल सकते वो धीरे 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 करके खत्म हो जाते हैं. अब इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए एक एग्जांपल देखते हैं. जिराफ विथ लॉन्गर नेक कैन फीड लीव्स ऑफ हायर ब्रांचेस. हम देखते हैं कि ग्राउंड में जो भी ग्रासेस हैं उसको बहुत सारे जानवर आसानी से खा सकते हैं, पर अब जिराफ के बारे में आप सोचिए, एक ऐसा जानवर जो कि नॉर्मल जानवरों से काफ़ी लंबा है, अगर मान लीजिए उनकी गर्दन छोटी होती, अगर स्मॉल नेक्स होते तो वो हायर ब्रांचेस के लिए वो खा नहीं पाते. सो ऐसे जिराफ जिसके नेक थोड़े लंबे हैं उसके सर्वाइवल का चांस बहुत ही ज़्यादा बेहतर है. जो मोस्ट फेवरेबल कैरेक्टरिस्टिक जिराफ के अंदर है वो ये है कि उसका जो नेक है वो लंबा होना चाहिए ताकि वो ब्रांचेस को इजीली खा सके. सो ये फेवरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स जिराफ में प्रोपगेट हुआ म्यूटेशन के थ्रू, और ये अपने जो भी जिराफ में ये प्रॉपर्टी थी ये प्रॉपर्टी उसके नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग में गई, और धीरे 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 म्यूटेशन के थ्रू ये पूरा प्रॉपर्टी सारे जिराफ में प्रोपगेट हुआ. और अब हम देखते हैं कि जितने भी जिराफ्स हैं, जितने भी स्पीसीज हैं, उनके नेक बड़े होते हैं, लंबे होते हैं. सो ये एक एग्जांपल है नेचुरल सिलेक्शन का कि किस तरीके से नेचर अपने इंडिविजुअल को एक बेहतर फॉर्म में अडॉप्ट करता है. जैसा कि हमने पिछले एग्जाम्पल में हमने देखा था कि होमो सेपियंस जो ह्यूमन्स बींग हैं पहले कैसे हुआ करते थे और अभी किस रूप में हैं, मतलब उन्होंने जो भी उनके ट्रेट्स ऐसे ट्रेट्स थे जिसमें इन्वायरमेंट के अगेंस्ट इन्वायरमेंट से कम्पीट करने की जो बहुत ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस था जिनका भी, तो वो ट्रेट्स के साथ ह्यूमन बीइंग्स आगे होमो सेपियंस आगे बढ़ते चले गए और आज हम जो हैं वो हमारे बेस्ट फीचर्स में से हैं. और फ्यूचर्स के भी जो जनरेशन क्रिएट होने वाले हैं हमारे बेस्ट फीचर्स में से जो भी फीचर्स रहेंगे, जो भी ट्रेट्स रहेंगे, वही आगे उस ऑफस्प्रिंग में हमको देखने को मिलेंगे, जैसे कि हमने यहाँ इन केस ऑफ जिराफ में हमने देखा. सो हाउ दिस कॉन्सेप्ट विल वर्क, सबसे पहले देखें इनिशियल पॉपुलेशन. जैसे कि हम मैं बार बार कहते आ रहा हूँ, इनिशियल पॉपुलेशन मतलब कुछ इंडिविजुअल हमारे पास पॉपुलेशंस होंगे, फिर हम उस पर नेचुरल सेलेक्शन प्रोसेस अप्लाई करते हैं. नेचुरल सेलेक्शन प्रोसेस मीन्स उसके फाइनोटाइपिक ट्रेट्स के बेसिस पे हम सेलेक्ट करते हैं बहुत सारे इंडिविजुअल में से कुछ इंडिविजुअल जो कि इन्वायरमेंट में आसानी से
सर्वाइव कर सके। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट। उन बहुत सारे पॉपुलेशन जिसको हमने सेलेक्ट किया, इनिशियल पॉपुलेशन में से हमने कुछ पॉपुलेशन को सेलेक्ट किया है, उसमें से कुछ पॉपुलेशन रिप्रोडक्शन करते हैं। जो रिप्रोडक्शन होता है सेलेक्टेड पॉपुलेशन के बीच में होता है, उसके बाद ये प्रोसेस कंटिन्यू रिपीट होते रहता है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। कुछ ट्रेड्स हुए वो रिप्रोड्यूस हुए, रिप्रोड्यूस होने के बाद उसमें से जो अच्छे ट्रेड्स थे वो फिर से उसके ऑफस्प्रिंग में उसके नेक्स्ट जनरेशन को मिलते चले गए। ये मिलियंस ऑफ ईयर का प्रोसेस है, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट रूल है। उसके बाद एटलीस्ट हमको जो मिलता है दैट इज इवॉल्व्ड स्पीसीज, जो हम वर्तमान परिदृश्य में जो स्पीसीज को देख रहे हैं वो इस प्रोसेस के बाद जनरेट होता है। तो ये नेचुरल प्रोसेस है कि सेलेक्शन किस तरीके से करते हैं। इवोल्यूशन थ्योरी के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हमको समझ में आई है वो ये है कि बहुत सारे इंडिविजुअल में से कुछ इंडिविजुअल को सेलेक्ट करना जो कि अपने ऑफस्प्रिंग क्रिएट कर सके, उसके बाद फिर रिप्रोडक्शन करना। रिप्रोडक्शन करने की भी मेथोडोलॉजीज हैं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो अब हम बात करते हैं जेनेटिक्स के बारे में। जेनेटिक्स के बारे में अगर हम देखें तो हम बोल सकते हैं एनी एनिमल सेल इज अ कलेक्शन ऑफ मैनी स्मॉल फैक्ट्रीज वर्किंग टूगेदर। इन लेफ्ट साइड एक इमेज दिख रहा है लेफ्ट साइड में, जिसमें हमें ये समझ में आ रहा है कि कोई भी एनिमल सेल बहुत सारे स्मॉल फैक्ट्रीज, ऐसा लगता है कि बहुत सारे स्मॉल फैक्ट्रीज एक साथ इस पे वर्क कर रहे हैं। इस सेल में एक न्यूक्लियस होता है दैट इज इन द सेंटर ऑफ द सेल। द न्यूक्लियस कंटेन द जेनेटिक इंफॉर्मेशन, द बेसिक जेनेटिक इंफॉर्मेशन वो स्टोर होता है, वो सेल न्यूक्लियस में स्टोर होता है। ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन इनकोड होता है क्रोमोसोम के अंदर। द बेसिक जेनेटिक इंफॉर्मेशन इज इनकोडेड इन क्रोमोसोम्स। इच क्रोमोसोम इज बिल्ड ऑफ डीएनए। बेसिकली द क्रोमोसोम्स आर डिवाइडेड इंटू सेवरल पार्ट्स दैट आर कॉल्ड जीन्स। सो व्हाट इज जीन? जीन्स आर द प्रॉपर्टी ऑफ स्पीसीज। किसी भी स्पीसीज की प्रॉपर्टी को हम जीन कहते हैं। एंड जीन्स आर द फंक्शनल यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस इनकोडिंग फीनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक्स। हमने इसके पहले भी बताया कि जो नेचुरल सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें फीनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेस पे हम डिसाइड करते हैं कि कौन सा इंडिविजुअल एनवायरमेंट में सर्वाइव कर सकता है। और ये फीनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक्स कौन डिसाइड करता है? बेसिकली इसका फंक्शनल यूनिट होता है जीन। जैसा कि हम देखते हैं हमारा आई कलर, बहुत सारे लोगों के आईज का कलर अलग अलग होता है, ये जीन की प्रॉपर्टी है। बहुत सारे मैमल्स में अगर हम देखें, रैबिट में देख सकते हैं, कैट्स में देख सकते हैं, उसके फर कलर्स अलग अलग होते हैं। तो ये फर कलर्स कौन डिटरमाइन करता है? बेसिकली ये जीन डिटरमाइन करता है। सो जीन की वजह से ही आईज का कलर अलग अलग होता है, फर का कलर अलग अलग होता है। सो बेसिकली हम कह सकते हैं किसी भी स्पीसीज की प्रॉपर्टी है जीन, इंडिविजुअल प्रॉपर्टी है जीन। अब कुछ टर्मिनोलॉजी के बारे में बात करें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और हम देखेंगे कि इसको हम इंटर रिलेट करेंगे हमारे बेसिक इवोल्यूशनरी कंप्यूटिंग आइडिया से। सो फर्स्ट थिंग दैट वी हैव टू सी इज दैट एलील, एंड एलील इज वन ऑफ द पॉसिबल वैल्यू दैट अ जीन कैन हैव। किसी भी जीन को हमने पहले ही बोला जीन एक प्रॉपर्टी होती है। अब इस प्रॉपर्टी का एक पर्टिकुलर पॉसिबल वैल्यू होता है दैट इज कॉल्ड एलील। द सेट ऑफ ऑल जीन्स ऑफ अ स्पेसिफिक स्पीसीज इज कॉल्ड जीनोम। For a particular species, the set of gene is known as genome. For each and every gene, there is a unique position on a genome called locus. हर जीन का जीनोम के अंदर एक स्पेसिफिक पोजिशन होता है जिसको हम बोलते हैं लोकस। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट फॉर अ पर्टिकुलर इंडिविजुअल द एंटायर कॉम्बिनेशन ऑफ जीन इज कॉल्ड जीनोटाइप। किसी एक स्पीसीज के लिए, एक इंडिविजुअल के लिए जितने भी जीन्स के कॉम्बिनेशन है उसको हम बोलते हैं जीनोटाइप। और हम बोले फिनोटाइप मतलब फिजिकल एस्पेक्ट और कैरेक्टरिस्टिक, जिसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो अब इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट है ये जीनोटाइप और फिनोटाइप। सो इंडिविजुअल जीनोटाइप्स इनकोड्स इन फिनोटाइप्स, मतलब फिनोटाइप्स को कौन डिसाइड करता है? उसके अंदर का जीन। द फिनोटाइप इज अफेक्टेड बाय चेंजेस टू द अंडरलाइन जेनेटिक कोड। दैट्स आई हैव टोल्ड अर्लियर, इंडिविजुअल जीनोटाइप इन कोड्स इज फिनोटाइप। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन दिस नेचुरल सेलेक्शन, नेचुरल इवोल्यूशन प्रोसेस, एंड दैट इज द सेलेक्शन इज बेस्ड ऑन फिनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक्स।
मैंने पहले ही बोला है फिनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक के बेस में हम डिसाइड करते हैं कि बहुत सारे इंडिविजुअल में से किस इंडिविजुअल को सेलेक्ट करें जो कि बेस्ट हो और आप अपने ऑफस्प्रिंग क्रिएट कर सकें। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया हमेशा होता है फिनोटाइप्स, जबकि रिप्रोडक्शन किसके थ्रू होता है, जीनोटाइप्स के थ्रू होता है। मतलब सिलेक्शन हम करेंगे फिनोटाइप्स के बेसिस पे और रिप्रोडक्शन करेंगे जीनोटाइप्स के बेसिस पे। तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी जेनेटिक्स से रिलेटेड हमने पढ़े। अब हम पढ़ते हैं कि रिप्रोडक्शन क्या होता है। हमने देख लिया सिलेक्शन कैसे हुआ बायोलॉजी में, हमने बहुत सारे जीन्स में से कौन से किसको सिलेक्शन करना है ये हमने इसके बारे में देखा कि कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कौन जीनोटाइप क्या होता है, फेनोटाइपिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है। अब देखते हैं रिप्रोडक्शन क्या होता है। बेसिकली रिप्रोडक्शन मीन्स नए जो ऑफस्प्रिंग उसको जनरेट करना। इसके लिए दो प्रोसेस है, माइटोसिस एंड मियोसिस। माइटोसिस इज दैट कॉपिंग द सेम जेनेटिक इंफॉर्मेशन इनटू द न्यू ऑफस्प्रिंग, कॉपिंग द सेम जेनेटिक इंफॉर्मेशन इनटू द न्यू ऑफस्प्रिंग। देयर इज अ नो एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन। लेट्स सी इन दिस फिगर, दिस इज अ सेल दैट इज इन प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन एंड आफ्टर रिप्रोडक्शन द टू सेल्स आर जनरेटेड विद द सेम इंफॉर्मेशन। द टू सेल्स आर जनरेटेड विद सेम information. That means via mitosis it copy the same genetic information into the new offspring. They are having the same information, there is no exchange of information. Basically it is a common process of reproduction in multicell structure like organs. So the next process is meiosis. It is a basic of sexual reproduction. After division, after the cell division, while in the case of mitosis there is no exchange of information. Now look at this process of meiosis. After the cell division, the two gametes appear. There are two gametes appear after cell division, and in reproduction two gametes conjugate to zygote, which will become the new individual. Now let's take a look on the this offspring created by this cell after meiotic division, after meiotic meiosis division, the new individual has been created. And this process happens because of crossover. So crossover is a technique in which the property of the cell are interchanged. So this is a process of reproduction using meiosis. So what we learn is the process of natural selection, pure biological process of natural selection, and how genetics are used. So we are going to use this strategy in our problem solving process of evolutionary computing. So just take a brief look on how this process will happen in evolutionary computing algorithm, how this process are adopted in evolutionary computing algorithm. So let's just take a brief look on algorithms of evolutionary computing. Given a population of individual with environment that is a limited resource, that I have told earlier, that means there is one environment filled with lots of population and the environment having very limited resources, the population start competition for these resources. This process of survival of fittest, this competition is basis for natural selection. And due to competition, there will rise in the fitness value of the population. This fitness value is provided by the environment to every individual. And based on this competition, environment provides the fitness value to each and every population. And given a quality function, there is one quality function, and our task is to maximize the quality function, we can randomly create a set of candidate solution. So that means that we can selection, there is a one natural selection process, it is inspired from the biological natural selection process. We'll select among multiple individuals, some few individuals will select for which a quality function is to be maximized. So in the case of our evolutionary computing algorithm, we have designed one quality function, one fitness function, which is to be maximized by the individuals. So only those individuals will be selected for that quality function is to be maximized. So apply quality function to each and every individual and find the fitness value against this quality function. And
for the individual, for those for only those individual will be selected for the fitness value is higher. That means higher means better. On the basis of fitness value, some of the better candidates are chosen to seed the next generation. That is a process of natural selection that I have already told earlier. So this can be, that is a natural selection. After natural selection, we select the candidate and we are going to generate offspring. And this offspring can be generated by the process of recombination or mutation. This creates a set of, this process of recombination and mutation creates a set of new candidates or offspring which compete with the old candidate based on their fitness value for place in next generation. So that is a simple process, and this process will be iterated. So let's take a brief on evolutionary computing algorithm. There is a individuals, there are a set of individuals, it's called population in the environment. This individual will compete with the environment, start competition for the environment for survive. This is known as survival of the fittest. There is one quality function that has to be applied to each and every individual, and based on the value of the quality function, that is called fitness value, we will select some of the individual of many of the populations. Then on the basis of the fitness value, some of the better candidates are chosen to seed the next generation, to seed the for reproduction. And this reproduction has been accomplished by the process of recombination or mutation. After recombination and mutation, new offspring has been created that will be compete with the old candidate that we have selected earlier based on their fitness value, and the process will continue until we found a sufficient quality solution. So that is, these algorithms show that that is a proper mix of basic evolutionary, biological evolutionary idea of Charles Darwin and the genetic and generate and test strategy. So this is the basic about the evolutionary computing. The two major force of evolutionary computing is that variation that we have seen, recombination and mutation concept, and the selection concept. That means first you have to perform the natural selection, then we have to perform reproduction concept. So this is the basic evolutionary computing mechanism that we have learned. So I think this process will be clear to you. In the next section of this chapter, we will learn what is genetic algorithm. So thank you so much.